जहाँ हमने इतने पक्षियों की बात की, वहाँ हम अपने राष्ट्रीय पक्षी मोर को कैसे भूल सकते हैं। मोर भी दुनिया की सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है, जिसकी संख्या अब धीरे धीरे कम होती जा रही है और इसका कारण है इसके सुंदर पंखों की मार्केट डिमांड। आपने मोर को ज्यादातर नीले रंग में देखा होगा, लेकिन सफेद और हरे रंग का भी एक तरह का मोर होता है जो देखने में काफी सुंदर लगता है। हरे रंग का मोर साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाता है। ये देखने में पूरी तरह हरे रंग का होता है और काफी सुंदर दिखता है। कितना अमेजिंग है ना ये ग्रीन पिकॉक। अगर आपको भी ये पिकॉक अच्छा लगा तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए।